नमस्कार, मोहिनीज वर्ल्ड में आप लोगों का स्वागत है। आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि अगर हमें प्रेगनेंसी में कफ और कोल्ड हो जाए तो हम उसे नेचुरली कैसे ट्रीट कर सकते हैं, राइट। टॉपिक स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन को हिट कीजिए नोटिफिकेशन के लिए। आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर प्रेगनेंसी फेज के दौरान अगर आपको सर्दी हो जाती है तो आपको क्या करना चाहिए। छोटे छोटे नेचुरल रेमेडीज़ हैं जो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। फॉर एग्जांपल आपको जिंजर टी पीनी चाहिए, आप तुलसी टी पी सकते हैं, ये काफ़ी रिफ्रेशिंग होती है, साथ ही साथ आप इससे सर्दी में भी काफ़ी रिलीफ मिलता है। आप सूप्स पी सकते हैं, है ना। ये सब जो चीज़ें हैं, सूप्स पी सकते हैं। और हनी वाटर जो होता है, हनी लेमन वाटर आप पी सकते हैं। आप सिट्रस फ्रूट्स खा सकते हैं, जो भी विटामिन सी रिच फूड्स होते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल सिट्रस फ्रूट्स जो होते हैं, इनमें क्या होता है, इनसे आपकी इम्यूनिटी बूस्ट होती है, तो आपको सर्दी जल्दी रिलीव होने में आपको मदद मिलेगी। आपको इस टाइम पे हमें एक्टिव रहना चाहिए, जितना हम एक्टिव रह सकें। हमें प्रॉपर रेस्ट करने की ज़रूरत होती है और हमें जितना हम लिक्विड ले सकते हैं, जितना ज़्यादा से ज़्यादा हम लिक्विड लेंगे उतना हमारे लिए अच्छा होगा। और जो कुछ चीज़ें हेल्पफुल हैं हमारे इसको ट्रीट करने के लिए, जैसे कि हम यूकेलिप्टस ऑयल यूज़ कर सकते हैं हमारे हैंड्स पर और हम उसे बार बार स्मेल कर सकते हैं। यूकेलिप्टस ऑयल से बहुत जल्दी सर्दी जाती है। और हम स्टीम ले सकते हैं, हमें विक्स वाली स्टीम नहीं लेना चाहिए, हम सिर्फ जो खाली जो पानी की जो भाप होती है हम वो ले सकते हैं। हमें नमक के पानी के गार्गल करने चाहिए, उससे जो गला होता है वो जल्दी साफ़ होता है, जो सर्दी के जो बैक्टीरियाज होते हैं वो जल्दी चले जाते हैं। और इस समय हमें सौंफ अवॉइड करनी चाहिए, सौंफ बहुत ठंडी होती है, और भी कोई ठंडी चीज़ें हैं तो वो अवॉइड करना चाहिए। और जो मैंने आपको बताया था हनी और लेमन वाटर आपको पीना चाहिए, वो वार्म वाटर में आपको पीना चाहिए है। तो ये सारी जो चीज़ें हैं ये आपको बहुत हेल्प करेंगी सर्दी को जल्दी से रिकवर करने के लिए। और कोई और मेडिकेशन आपको अवॉइड करना चाहिए, और कोई भी मेडिकेशन लेने से पहले आपको आपके डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर करना चाहिए। और जैसे ही आपको सर्दी होती है प्रेगनेंसी में, आपको वैसे ही तुरंत ये सब होम रेमेडीज स्टार्ट कर देना चाहिए, क्योंकि हम जितना उसको डिले करेंगे उतना हमें टाइम लगेगा उसको वापस कोप अप करने के लिए। तो आई होप ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए हेल्पफुल हो। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को हिट कीजिएगा, और अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। थैंक यू।